guys, welcome to another unboxing video. So मैंने ऑर्डर किया था पर्पल से कुछ सामान. सो आइए साथ में अनबॉक्सिंग करते हैं. सबसे पहले है एक्वालॉजिका का ग्लो प्लस डीवी सनस्क्रीन. पपाया एंड विटामिन सी है इसमें. देन है NYB का HD प्रो कंसीलर. देन है मेवलिन का न्यूली लॉन्च फिट मी टिंट. उसके बाद है स्विस ब्यूटी का ये सेटिंग स्प्रे. एंड ये है NYB का ब्लश और ये लिक्विड ब्लश है. एंड उसके बाद ये मामा अर्थ का फेस मॉइस्चराइज़र है विथ हाइलुरोनिक. और ये कुछ गिफ्ट. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. सब्सक्राइब फॉर